Wow, it's snowing. See, I collected this one. Shoo. Abhi to it's gonna snow more and more, but this one, oh my god. So आज सही वाली स्नो हुई है। ये देखिए जी, लेयर बन चुकी है। बहुत ज़्यादा स्नो हुई है आज तो। इतना हसीन लग रहा है। स्नो के बाद इतना खूबसूरत मौसम हो जाता है। एवरीथिंग लुक्स सो ब्यूटीफुल एंड ब्राइट। सी वाओ, I'm just planning to go down and enjoy little snow.